जय जोहर संगवारी हो। स्वागत है अपन के अपन यूट्यूब चैनल सीजी खूबी में। हमन पार्ट 1 में देखान कि जतमई के नज़ारा कैसे है। माँ जतमई के दर्शन करा हैं। जतमई घूमे के बाद हमन घटरा नहीं जाए निकल गए अपन। वहाँ जब वहाँ के नज़ारा कैसे है वो दिखाबो आप मन ला। तब तक आप मन हमारे वीडियो को पूरा मतलब लेते रहो और देखते रहो कैसे कैसे रास्ता है यहाँ के अभी बनत है। देखते रहो कुछ साल बाद भी बन के रेडी हो जाए। घटा रानी में पहुँचे के बाद हम अपन बाइक ला पार्किंग में रखे हैं और पैदल निकल गए पहाड़ की तरफ। वहाँ का नज़ारा देखें। हम पीछे का रास्ते से आए हैं और वैसे हम सीधा पहाड़ में पहुँचे हैं। अब यहाँ से आप मतलब थोड़ा सा व्यू दिखा लेते हैं और बाद हम नीचे जाकर दिखावे। यहाँ से कुछ ऐसे दिखते हैं, नीचे से भी अच्छे दिखते हैं। चलो पहाड़े पर आप मन लेके जाते हैं। बहुत ख़राब रास्ता है यहाँ के, पहाड़ वाला रास्ता है। पैदल जाने में बहुत परेशानी होती है। दिन के समय में घूमे बस ठीक है, लेकिन रात कभी आके कोशिश भी मत करो ना, आओ भी मत। तो थोड़ा हम देर से आगे जाबो। और हमारे तीनों दोस्त मस्त एंजॉय कर जाता अपन। दो दोस्त आ रहे, रितेश और जग्गू। हम तीनों भाई एक साथ आन घूमे पर। यहाँ से हम अब नीचे जाबो और आप मला दिखाबो कैसे नीचे के नज़ारा है वह। थोड़ा सा आप मतलब मेन गेट के भी नज़ारा दिखाया थोड़ा है। अब यहाँ से देख लो कि मेन द्वार ऐसे है। ये जो नीचे से आए ना वो वाला रास्ता है। यहाँ से अंदर जाओ तो मस्त ठेले वाला लगे है, गन्ना जूस वगैरह मिला था। वो खाते हैं लेकिन हमन नहीं पिया कभी से, तो हमन नहीं पिए अपन। अपन देख सकते कैसे चल देना क्या फोटो शूट करा है मस्त है मना। बहुत दोस्तों के साथ पूरा हम ऊपर गए अपन, फिर दर्शन करबो करके मंदिर के। अब यहाँ के मेन मंदिर में हम आ चुके हैं अपन। यहाँ दर्शन करके आप मन वीडियो देखते रहो और हमारे चैनल ला लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। यहाँ से भी थोड़ा नज़ारा देख लो। पानी दिखना तो मस्त दिखती है यहाँ का नज़ारा। यहाँ के जो झरना बात है वो भी मस्त दिखती है। वहाँ से दर्शन करने के बाद हम निकल गए घर की ओर। ये वाला रास्ता भी पूरा ख़राब है, अभी तक केहू नहीं बने हैं। धीरे धीरे बनत है, लेकिन एक बहुत ज़्यादा ढलान है और हल्का सा मन कुछ भी करें तो जाकर ढलान सब पर गिरबो। अपन धीरे धीरे कदम के साथ निकलते हैं घर की ओर। चलो संगवारी हो, कच्ची रास्ते से निकल के मन पक्की रास्ते पर पहुँच के आप मतलब बात करते हैं। तब तक आप मन वीडियो के मजा लो। कच्ची रास्ते का पार करे बाद हम आ गए रोड में। ये वाला सिंगल है रास्ता, लेकिन मस्त फ्री है। ऊबर खबर वाला कोई ऐसे नहीं है। रोड मस्त है। हम जाते हैं पुलिस के दबाते हुए। रास्ते में कोई भी नहीं है वहाँ पर हम तीनों के अलावा। नाका करवाना है ना जाना है। ऐसा लगता है कि खास अमृत में बनाए गए रास्ता ला। संगवारी हो, आप मतलब मिलता है हमारा नेक्स्ट वीडियो में। हमारे चैनल सब्सक्राइब करते रहो ताकि हमारे हर वीडियो आप मन तक पहले पहुँच सकें।